झारखंड राज्य का स्थापना दिवस और धरती आबा भगवान बिरसा का जन्म दिवस राज्यवासियों के लिए गौरव का पल लेकर आया। इस मौके पर झारखंड वासियों को कई सौगातें भी मिली, जिसमें सबसे खास सौगात है भगवान बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान सह स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय, जिसका ऑनलाइन लोकार्पण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। इस मौके पर आयोजित समारोह में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और राज्यपाल रमेश बैस ने शिरकत की। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि जहां धरती आबा ने अंतिम सांस ली थी, आज उस स्थल को नया रूप दिया गया है, जहां भगवान बिरसा और राज्य के महान पुरोधाओं की स्मृतियां संजोई गई हैं। आज हम एक ऐसे जगह पर एकत्रित हैं, जहां धरती आबा ने अपनी अंतिम सांसें ली थी। आज इस परिसर का सौंदर्यीकरण और कई राज्य के आंदोलनकारी, स्वतंत्रता सेनानी और इस राज्य के समाज के अगुआ लोगों का एक संग्रहण तैयार किया गया है। वहीं दूसरी ओर सूबे के मुख्यमंत्री और राज्यपाल ने बिरसा चौक पहुंचकर भगवान बिरसा की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया, जिसके बाद मुख्यमंत्री भगवान बिरसा की जन्मस्थली उलिहातु पहुंचे, जहां उन्होंने धरती आबा को श्रद्धांजलि देते हुए आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का शुभारंभ किया। इसके बाद मुख्यमंत्री झारखंड मंत्रालय में आयोजित स्थापना दिवस समारोह में पहुंचे, जहां बतौर मुख्य अतिथि सूबे के राज्यपाल ने भी शिरकत की। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने कई योजनाओं का शुभारंभ, चयनित शिक्षकों के बीच नियुक्ति पत्र वितरण व लाभुकों के बीच परिसंपत्ति वितरण किया। इस दौरान सीएम ने कहा कि सरकार जन भावना के अनुरूप राज्य को आगे ले जाना चाहती है। ऐसे कई चीजों को हम लोगों ने यहाँ के भावना के अनुरूप बनाने का प्रयास किया है, ताकि अधिक से अधिक यहाँ के लोगों को, यहाँ के नौजवानों को, आने वाली पीढ़ी को उसका लाभ मिल सके। आज राज्य को आगे बढ़ाने में सिर्फ पदाधिकारी नहीं, सिर्फ राजनेता नहीं, इसमें किसानों का भी भूमिका होगा, इसमें मजदूरों का भी भूमिका होगा, इसमें खिलाड़ियों का भी भूमिका होगा, इसमें राज्य का हर वर्ग का भूमिका होगा। और सभी के लिए सरकार विशेष कार्य योजना, मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना, पशुधन योजना, बिरसा हरित ग्राम योजना, कई योजनाओं के साथ सरकार खड़ी। बता दें कि स्थापना दिवस समारोह में एक ओर अतीत के गौरव की चमक नजर आई, तो दूसरी ओर झारखंडी संस्कृति की बेहिसाब खुशबू भी बिखरी।